ये रहा एलए मॉनिटर का स्पीकर HF नेटवर्क का। आज हम लोग इसको फिटिंग करेंगे, तो लाइव प्रूफ आपको दिखाऊंगा फिटिंग करके और साउंड चेक करके आज आपको दिखाता हूँ कि इसका रिस्पांस कैसा है, ये सक्सेस है कि नहीं है। इसमें दो चीज़ इम्पोर्टेंट है। फर्स्ट आप देख सकते हो इसका फ्लेयर हम लोग 8x12 का लगाए हैं। इसमें फ्लेयर गोल वाला लगता है, बट मैं इसको चेंज करके 8x12 का किया हूँ और इसमें स्पीकर लगता है 15 इंच में। जितने वाट का आप इसमें डालना चाहते हो 300-400 ज़्यादा वाट का इसमें स्पीकर आपको नहीं डालना है। मैं इसमें स्पीकर 12 इंच में डाल रहा हूँ 400 वाट का आइडियोटोन का। तो इसमें हम लोग दो चीज़ एक्सचेंज किए हैं। इसमें फ्लेयर गोल वाला लगता है, बट इसको हम लोग मार्केट पर अवेलेबल नहीं था अपने मार्केट पर, तो इसको हम लोग चेंज करके 8x12 का इसमें फ्लेयर डाले हैं। इसमें गोल वाला फ्लेयर लगता है और इसमें 15 इंच में स्पीकर लगता है, बट इसको हम लोग चेंज करके 12 इंच में स्पीकर लगा रहे हैं। तो ये हमारा कंप्लीट एलए मॉनिटर है। चलिए आज इसका साउंड चेक करके आपको दिखाते हैं कि इसका रिस्पांस कैसा है। और बैक साइड को मैं फिटिंग कर चुका हूँ, यहाँ पे वायरिंग कर चुका हूँ बैक प्लेट वाला स्पीकर सॉकेट के लिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये बैक प्लेट का स्पीकर सॉकेट वाला मैं लगा चुका हूँ। तो चलिए फटाफट इसको हम लोग फिटिंग करते हैं। अंदर में ग्लास फुल लगाते हैं। पहले हम लोग फ्लेयर को टाइट कर लेते हैं। तो चलिए इसको हम लोग टाइट करते हैं। और HF लग चुका है, अच्छे से टाइट हो गया है। आप इसमें अगर 80 वाट का डालोगे तो यहाँ पे आपको बोल्ट से टाइट करना पड़ता है। तो यहाँ पे ध्यान देना है आपको। 60 वाट का आप लगाओगे तो फ्लेयर में टाइट हो जाता है। तो ये फर्स्ट लग चुका है। बाद दूसरे फ्लेयर को हम लोग लगाते हैं। अच्छे से टाइट हो गया है। अगर इसमें आप जितना ज़्यादा वाट का डालोगे तो आपको यहाँ पे इस तरह से इसका सॉकेट लेना पड़ेगा, बोल्ट लेना पड़ेगा। लग गया है। चलिए इसको साइड में करते हैं, फिर स्पीकर टाइट करते हैं हम लोग। ऐसे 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 को ध्यान रहे जहाँ पे ये फ्लेयर लगेगा, HF लगेगा, वहाँ पे आपको ग्लास फुल नहीं लगाना है। इस तरह से रुई को नहीं लगाना है, उसको छोड़ देना है। तो चलिए फटाफट हम लोग यहाँ पे नेटवर्क प्लेट को टाइट करते हैं HF के लिए। चलिए टाइट हो गया है। इसको कनेक्शन हम लोग कर लेते हैं। प्लस को प्लस में, माइनस को माइनस में, आपको याद रहे। अगर आप उल्टा सीधा कनेक्शन करोगे तो स्पीकर HF जल जाएगा। अब स्पीकर को टाइट करेंगे और फ्लेयर का कनेक्शन कर लेते हैं, स्पीकर का भी कर लेते हैं। आपको ध्यान से इसको लगा लेना है, ज़्यादा बड़ा नहीं करना है। आपको कटर से काट लेना है, उसके बाद अच्छे से आपको फिक्स से लगा लेना है। तो चलिए HF का कनेक्शन हो गया है। एक बारी स्पीकर का देख लेते हैं। माइनस को माइनस में हम लोग करेंगे, प्लस को प्लस में करेंगे। तो ये रहा माइनस
और ये रहा हमारा प्लस। ये ब्रांडिंग एडियोटोन की, इसको हम लोग काट देते हैं। उसके बाद चलिए स्पीकर को टाइट करते हैं। पहले फ्लेयर को टाइट कर लेते हैं। फ्लेयर फाइनली टाइट हो गया। तो ये फर्स्ट मॉनिटर हमारा फिटिंग हो गया है। अब दूसरे मॉनिटर को फिटिंग करेंगे। ये रहा जाली, उसके बाद जाली टाइट करेंगे। तो चलिए फटाफट उसको अब हम लोग लगा लेते हैं, फिटिंग कर लेते हैं। तो इसको हम लोग टाइट कर लेते हैं अच्छे से। जब भी वायरिंग कर रहे हो तो अच्छे से आपको वायरिंग करना है, नाप के ही आपको तार को लेना है, ज़्यादा वेस्ट नहीं करना है। इस बात को आपको ध्यान देना है। ये जो वायरिंग करने वाला तार होता है, ये तार को आपको 1.5 mm में यूज करना है। 1 mm में पतला हो जाएगा, 2 mm 2.5 mm में मोटा हो जाएगा। तो आपको ध्यान रहे, थोड़ा सा बचत कम करके इसको 1.5 mm तार में आप यूज कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। स्पीकर का आपको डिटेल में जानना है तो अनबॉक्सिंग वाला वीडियो को एक बार मेरे चैनल पर जाइए और देख लीजिए। इसको अब हम लोग टाइट करेंगे। कंप्लीट हो गया है, कनेक्शन भी हो गया है। अब इसका साउंड चेक करके आपको सुनाते हैं और जो इम्पोर्टेंट बात बताना था उसको अब बताऊंगा आपको मैं। तो ये दोनों एलए मॉनिटर हमारा कंप्लीट हो गया है, कनेक्शन भी हो गया है, टाइट भी हो गया है। अब इसको हम लोग साउंड चेक करके सुनाएंगे बिना ग्रिल लगाए। उसके बाद में जाली को लगाएंगे, आपको दिखाते हैं इसका साउंड चेक। इसमें आप खर्चा बचाना चाहते हो तो आप यहाँ पे आप देख सकते हो। जैसे ये मैं बैक में 2 स्पीकर के लिए सॉकेट लगाया हूँ, तो इसमें आप चाहते हो तो खाली एक छेद करके वायर निकाल के इसमें, जैसे बैक प्लेट स्पीकर आता है 70 से 100 रुपये के बीच में, तो 2 स्पीकर का 200 हो गया। ये 30 रुपये में आता है, 60 रुपये का ये हो गया, 260 हो गया। अब इसमें बैक प्लेट आता है 50 रुपये में, 40-50 रुपये में आता है। तो ये 300 रुपये का आप बचत कर सकते हो। 300 रुपये इसमें बचत कर सकते हो, 300 रुपये इसमें बचत कर सकते हो। एक्चुअली में क्या होता है, जैसे इसमें आप बचत करना चाहते हो, तो जैसे कोई नया बंदा काम करने के लिए आता है, सीखने के लिए आता है, तो डायरेक्ट आप बाहर से वायर निकालोगे तो वो उल्टा सीधा कनेक्शन कर देगा और आपका स्पीकर जल जाएगा। अगर आप स्वयं के लिए बना रहे हो तो इस तरह से आपको खर्चा को बचत करना है, तो 300 रुपये दोनों को कम कर सकते हो। क्योंकि इसमें क्या होता है, जैसे कोई नया बंदा आता है सीखने के लिए, वो उल्टा सीधा कनेक्शन कर देगा। अगर आप कहीं बाहर जा रहे हो काम पर और वही बंदा नया वाला बंदा है, तो उसको आप बोलोगे कनेक्शन करने के लिए, तो कहीं उल्टा सीधा कनेक्शन न कर दिया जाए। तो इसके लिए मैं स्पीकर सॉकेट लगाया हूँ। नया बंदा काम करने के लिए आता है तो उसके लिए स्पीकर सॉकेट लगाया हूँ। उसको आराम से बोल सकता हूँ कि पीछे में 2 सॉकेट है, उसमें स्पीकर सॉकेट को लगाइए, तो वो आराम से लगा देगा। बट वहीं पर कहीं वायर आपका रहेगा तो वो पूछेगा बार बार कि प्लस माइनस कौन है, तो वो प्लस को माइनस में, माइनस को प्लस में जोड़ देगा, तो आपका ये सारा स्पीकर HF जल जाएगा। तो आपको ध्यान रहे, जब भी आप इस तरह से बचत करके लगा रहे हो तो स्वयं का आप जब कनेक्शन करोगे तभी उसमें बचत करो, नहीं तो उसमें स्पीकर सॉकेट रहने दीजिए। तो चलिए इसका आप साउंड चेक करके सुनाते हैं। वो रहा हमारा LSD का 1200 वाट का एम्पलीफायर, उसी से हम लोग इसको साउंड चेक करने वाले हैं। तो आप देख सकते हो ये हमारा LSD का 1200 वाट का एम्पलीफायर है और ये दोनों को हम लोग अब साउंड चेक करके सुनाएंगे। इसका कनेक्शन करेंगे, स्पीकर सॉकेट लगाएंगे, उसके बाद इसमें हम लोग साउंड चेक करेंगे। तो चलिए साउंड चेक करते हैं। इसका मैचिंग एक बार देख लीजिए। ये एम्पली में हम लोग, आप पहले देख लीजिए, ये 4 ओम पर हम इसको रन करने वाले हैं।
तो ये सिंपली सी इसकी बैक साइड को आप देख सकते हो, जहाँ पे हम स्पीकर सॉकेट लगाए हैं तो वो 4 ओम का है। तो आप देख सकते हो इस स्पीकर सॉकेट का वायर को यहाँ से हम लोग इस एलए में, फर्स्ट एलए में कनेक्शन किए हैं। उसके बाद यहाँ से निकाल के हम लोग वो दूसरे वाला एलए में कनेक्शन किए हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो 2 स्पीकर, ये 2 स्पीकर 8 ओम का 8 ओम का दोनों पैरेलल कनेक्शन में 4 ओम हो गया। 8 ओम का HF 8 ओम का HF दोनों पैरेलल कनेक्शन में 4 ओम हो गया। और 450 का HF है, 450 का नेटवर्क का है। और यहाँ पे स्पीकर 8 ओम का है, पैरेलल में 4 ओम हो जाएगा। तो ये मैचिंग काफ़ी ज़बरदस्त है। उसके बाद इसको 4 ओम पर हम लोग रन करने वाले हैं, क्योंकि दोनों HF और स्पीकर दोनों 4 ओम पर हो गया है। एम्पली पर भी हम लोग 4 ओम पर कनेक्शन कर चुके हैं। तो चलिए अब इसको हम लोग साउंड चेक करेंगे। लो को हम नहीं खोलेंगे क्योंकि इसमें ओनली हाई मिक्स चलेगा। Rock, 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 rock,